अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू सुभान एंटरप्राइजेस। मलिक नीम आपकी खिदमत में हाजिर है एक शॉर्ट से लाइव रिव्यू के साथ। ये बहुत ही प्यारे से भाई हमारे पास बाइक परचेज करने आए हैं। इनका एक लाइव रिव्यू लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई सबसे पहले आप ये बताएं आपका नाम क्या है और आप आए किस शहर से हैं? भाईजान मेरा नाम मोहम्मद असगर मेरा नाम है और मैं तलागंग तमन से आया हूँ। ये बताएं आपने मुझे देखा कहाँ था, तो आपको मेरा पता कैसे चला? भाईजान मैंने आपको यूट्यूब पे ही देखा था। अच्छा। और मुझे आपकी ये शॉप बड़ी अच्छी लगी यूट्यूब पे। अच्छा। आपका प्राइसेस रेट सब कुछ चेक किया और फिर मैं यहाँ आपके पास ले आ गया। अच्छा। तो माशाल्लाह बड़ी अच्छी डीलिंग है आपकी। बहुत खुशी हुई है आपसे मिलकर और अल्हम्दुलिल्लाह काफी ताउन रहा है आपका और बहुत वेल मैं बहुत खुश हूँ। बाकी दोस्तों को ये अपील करूंगा कि जिनको जरूरत है शौकिया कोई माजूर अफराद के लिए तो यहाँ जरूर तशरीफ लाएं, नईम भाई से मिलें, इनसे परचेज करें। माशाल्लाह इनका डिस्काउंट भी बहुत अच्छा है और कोऑपरेटिव है, बहुत बहुत कोऑपरेटिव है। व्यूअर्स, जो इस बाइक की प्राइस है वो 1,40,000 इस बाइक की प्राइस है। हम लोग पूरे पाकिस्तान में इस बाइक को डिलीवर करते हैं। ऑर्डर करने के लिए जो हमारा मेन कॉन्टैक्ट नंबर है 033243504140, ये हमारा मेन कॉन्टैक्ट नंबर है। आप इस नंबर पे राब्ता करके इन बाइक्स को ऑर्डर कर सकते हैं। और जो हमारी शॉप की जो आउटलेट है लाहौर में गंगाराम हॉस्पिटल है, उससे अब चंद कदम थोड़ा माल रोड की तरफ आगे आए, आगे आता है सीसीपी और लाहौर पुलिस का अदारा। उस अदारे के एंट्री गेट के सामने हमारा शोरूम है सुभान एंटरप्राइजेस के नाम से। तो व्यूअर्स मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए प्रोडक्ट के साथ। अपने मेजबान मलिक नीम को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।